फिर जाने टैक्स है, रात को सौन वेले कह दें चलो हूँ टैक्स नहीं ना उत्ते पक्का चली जाता टैक्स है तो फिर सुते पे भी टैक्स दे जाने तो खजाने किवें खाली हो गए। फिर थोड़ी अपनी सरकार है, थोड़ा पुत भतीजा तुम मैंने चुने, मजा आ रहा कि खजाना जो गरीबों वास्ते कदम खाली हो जाए, मूँह हमेशा खजाने के गरीबों वालों खुले रहन गए। हाँ भ्रिष्टाचारियों मैं फड़ूंगा, वो इतराज ना करो, जिन्हें पहला भी कोई खाधा एक रुपया भी पुराना 10 साल पहला भी खाधा है मैनू पता लग गया मैं नहीं छड़ता उन्होंने, जिहड़ी मर्जी पार्टी का हो ठीक है ना, मैं करांगा रिपोर्ट तुहानू। हाँ मैं दस दो डीएनए आ नुकसान किया, मैं आपके प्रूफ लैके अंदर करूँगा और कर भी दिते कई डरते हैं ना सारे लुट के खा गए पंजाब नू। पंजाब इन्ना पंजाब की माड़ी इन्नी हालत होनी नहीं चाहिए सी, इन्ना अमीर स्टेट है, इन्ने मेहनती लोग है, आ देखो आ खड़े ट्रैक्टर लई एक दूजे की हैल्प कर आए आप। गुरु नानक साहब ने 20 रुपये का लंगर शुरू किया, अज तक नहीं मुक्या ना ही मुके रही दुनिया तक। शहीद भगत सिंह वर्गे 23-23 साल की उम्र च फांसी चढ़े हुए, हरेक पिंड साढ़े को शहीद ने, हरेक पिंड शहीदी गेट बनया कोई बुत लगे, तो साढ़े तो अमीर कौन हो सकता है, तो सानू इन्होंने बनाता भिखारी नाले अन्नदाता कहते ने नाले भुखा मरन। सो कोई पैसे की कमी नहीं आऊगी, आ कुदरती करोपी है चल लो 2-4 दिन है, उदो बाद स्पैशल ग्रुप डी सी मैडम खड़े ने, असी अफसर भी अजे लाए ने जोड़े आप आम घर चो आके पढ़ के पट्टे हुए ने, इन्होंने पता है आप घर की दिक्कत का, SSP खड़े ने, सारे अफसर खड़े ने, मोढ़ा फट के जो मर्जी रोक लो। पहले कदम मुख्यमंत्री देखा पहले चांस है जो पहला मुख्यमंत्री आ रहा है, पहला मुख्यमंत्री आ रहा है देखने दस गए नाले वोटा पाई जाने नाले देखने दसी जाने टेलीविजन देखा है ना, पहला मुख्यमंत्री जेड़े इसमें पिंड च आया जी, मुख्यमंत्री नहीं मैं दुख मंत्री हां साडे वास्ते थोड़े आगे आया ਸਾਡੇ ਵਾਸਤੇ ਹੈਗੇ ਹੋ ਜੀ, ਇਹ ਜੀ ਜਗ੍ਹਾ ਤਾਂ ਉਹੀ ਨਹੀਂ ਖੜ ਸਕਦੇ ਸੀ ਉਹ ਬਿਲਕੁਲ ਨਹੀਂ ਲੈ ਲੈ ਇੱਥੇ ਕਿੱਥੇ ਇਹ ਜੀ ਵੇਲੇ ਤਾਂ ਨਾਲੇ ਜ਼ਮੀਨ ਖੜ ਸਕਦੇ ਸੀ। ਡੇਂਗੂ ਵਗੈਰਾ ਖਾਸ ਤੌਰ ਤੇ ਸਰ ਅਸੀਂ ਇੱਥੇ ਭੇਜ ਦਿੰਦੇ, ਸਾਡਾ ਰਿਲੀਫ ਕੈਂਪ ਐਸੇ ਲੱਗਿਆ ਹੋਇਆ ਹੈ, ਕੈਂਪ ਲਾਓ ਪਰ ਅਸੀਂ ਇੱਥੇ ਭੇਜ ਦਿੰਦੇ, ਇੱਥੇ ਭੇਜੋ ਡੇਂਗੂ ਵਗੈਰਾ ਜਾਂ ਉਹ ਅੱਜ ਕੱਲ੍ਹ ਕਿਉਂਕਿ ਮੱਛਰ ਹੈ ਪੀਣ ਵਾਲੇ ਪਾਣੀ ਦੀ ਇੱਕ ਡਿਸਪੈਂਸਰੀ ਹੋਣੀ ਚਾਹੀਦੀ ਇੱਥੇ ਨਾ ਕਿਹਾ ਆਮ ਆਦਮੀ ਕਲੀਨਿਕ ਲਾਈਟ ਕਰਦੇ ਸੀ, ਕੋਈ ਮੀਂਹ ਨਹੀਂ ਪਿਆ, ਬਾਰਿਸ਼ ਨਹੀਂ ਹੋਈ ਪਰ ਉੱਪਰ ਬਾਰਿਸ਼ ਹੋ ਰਹੀ ਹੈ ਤਾਂ ਪਾਣੀ ਆਪਣੇ ਕੋਲੇ ਆਉਂਦਾ ਹਿਮਾਚਲ ਆ ਨਾਲ ਹੀ ਤੁਹਾਡੇ ਹਿਮਾਚਲ ਹੈ। ਸੋ ਅੱਜ ਮੈਂ ਉੱਧਰ ਮਾਝੇ ਦੇ ਪਿੰਡਾਂ 'ਚ ਵੀ ਜਾ ਕੇ ਆਇਆ, ਇਸੇ ਦਰਿਆ ਦਾ ਹੀ ਕਿਨਾਰਾ ਉਹ, ਅਤੇ ਨੀਵੇਂ ਇਲਾਕਿਆਂ 'ਚ ਪਾਣੀ ਆ ਗਿਆ, ਪਰ ਮੈਂ ਤੁਹਾਨੂੰ ਇੱਕ ਖੁਸ਼ਖਬਰੀ ਵੀ ਦੇ ਰਿਹਾ ਕਿ ਅੱਜ ਰਾਤ ਤੱਕ 2 ਫੁੱਟ ਪਾਣੀ ਹੋਰ ਘੱਟ ਜੂਗਾ, ਕਿਉਂਕਿ ਉੱਪਰੋਂ ਪਾਣੀ ਜਿਹੜਾ ਉਹ ਘੱਟ ਗਿਆ ਤਾਂ ਫਿਰ ਅਸੀਂ ਡੈਮ ਜਿਹੜੇ ਨੇ ਉਸ ਹਿਸਾਬ ਨਾਲ ਉਹਨਾਂ ਨੂੰ ਘਟਾ ਦਿੰਦੇ ਹਾਂ ਪਾਣੀ, ਜਿਵੇਂ 1,17,000 'ਤੇ ਸੀਗਾ ਪੌਂਗ ਡੈਮ ਜੇ ਰੋਜ਼ ਛੱਡਦੇ ਸੀ ਉਹਨੂੰ 1,00,000 'ਤੇ ਲਿਆਂਦਾ, ਅੱਜ ਉਹਨੂੰ 80,000 'ਤੇ ਲੈ ਆਵਾਂਗੇ ਰਾਤ ਨੂੰ, ਤਾਂ ਇਹ ਪੌਂਗ ਦਾ ਹੀ ਹੈ ਪਾਣੀ ਜ਼ਿਆਦਾਤਰ ਅਤੇ ਘੱਟ ਜੂਗਾ, ਪਰ ਕੁਦਰਤ ਹੈ ਆਪਾਂ ਕੁਦਰਤ ਮੂਹਰੇ ਕਿਸੇ ਦਾ ਜ਼ੋਰ ਨਹੀਂ ਚੱਲਦਾ, ਪਰ ਸਰਕਾਰਾਂ ਸੰਕਟ ਵੇਲੇ ਨਾਲ ਖੜਨੀਆਂ ਚਾਹੀਦੀਆਂ, ਸਰਕਾਰਾਂ ਤੁਸੀਂ ਤਾਂਹੀਓ ਚੁਣਦੇ ਹੋ ਕਿ ਜਦੋਂ ਸਾਡੇ 'ਤੇ ਕੋਈ ਦੁੱਖ ਦੀ ਘੜੀ ਆਵੇ ਸਾਡੇ ਨਾਲ ਕਰਨ। ਸਰਪੰਚ ਸਾਹਿਬ ਨੇ ਬੜਾ ਡਿਟੇਲ ਦੇ ਵਿੱਚ ਮੈਨੂੰ ਦੱਸਿਆ 4 ਪਿੰਡਾਂ ਦੀ 2,000 ਏਕੜ ਜ਼ਮੀਨ ਹੈ, ਕਮਾਦ ਹੈ ਜ਼ਿਆਦੇ, ਪਸ਼ੂ ਧਨ ਹੈ, ਕੋਈ ਵੀ ਨੁਕਸਾਨ ਹੋਇਆ 1-1 ਰੁਪਈਏ ਦਾ ਜ਼ਿੰਮੇਵਾਰ ਕਰਜ਼ਦਾਰ ਮੈਂ ਹਾਂ, ਕਿਉਂਕਿ ਤੁਸੀਂ ਜਿਸ ਦਿਨ ਲਾਈਨ 'ਚ ਖੜ ਕੇ ਬਟਨ ਦੱਬਣ ਗਏ ਸੀ ਉਸ ਦਿਨ ਤੁਸੀਂ ਮੈਨੂੰ ਇਹ ਜ਼ਿੰਮੇਵਾਰੀ ਦਿੱਤੀ ਸੀ ਕਿ ਭਾਈ ਜੇ ਸਾਡੇ 'ਤੇ ਕੋਈ ਸੰਕਟ ਆ ਗਿਆ ਤੂੰ ਸਾਡਾ ਲਾਣੇਦਾਰ ਹੈ, ਤੂੰ ਸਾਡੇ ਪਰਿਵਾਰ ਦਾ ਲਾਣੇਦਾਰ ਹੈ, ਸੋ ਲਾਣੇਦਾਰ ਦਾ ਫਰਜ਼ ਬਣਦਾ ਹੁੰਦਾ ਕਿ ਪਰਿਵਾਰ ਨੂੰ ਸਾਰੇ ਨੂੰ ਖੁਸ਼ ਰੱਖੇ, ਤੁਸੀਂ ਮੇਰਾ ਪਰਿਵਾਰ ਹੋ, ਮੇਰੇ ਚਾਚੇ ਤਾਏ ਦੀ ਉਮਰ ਦੇ ਖੜ੍ਹੇ ਹੈ, ਮੇਰੀਆਂ ਮਾਵਾਂ ਮੇਰੀਆਂ ਛੋਟੀਆਂ ਭੈਣਾਂ ਦੀ ਉਮਰ ਦੀਆਂ ਖੜ੍ਹੀਆਂ ਨੇ, ਮੇਰੇ ਚਾਚੀਆਂ ਤਾਈਆਂ ਦੀ ਉਮਰ ਦੀਆਂ, ਮੇਰੇ ਦਾਦੇ ਦੀ ਉਮਰ ਦੇ ਬਜ਼ੁਰਗ ਖੜ੍ਹੇ ਹੈ, ਸੋ ਪਰਿਵਾਰ ਹੈ ਮੈਂ ਲਾਣੇਦਾਰ। ਸਾਡੇ ਪਿੰਡ ਜ਼ੋਰਦਾਰ ਤਾੜੀ ਮਾਰ ਦਿਓ, ਸਾਡੇ ਪਿੰਡ 80% 80% ਆਬਾਦੀ ਜਿਹੜੀ ਗਰੀਬ ਹੈਗੀ ਹੈ, ਲੇਬਰ ਕਲਾਸ ਰਹਿੰਦੀ ਇੱਥੇ ਜੀ, ਸਰ ਉਹਨਾਂ ਵਾਸਤੇ ਜ਼ਰੂਰ ਕੁਛ ਨਾ ਕੁਛ ਕਰਕੇ ਜਾ ਰਹੇ, ਅਸੀਂ ਇਹ ਕਰ ਰਹੇ ਹਾਂ, ਇਹ ਪਹਿਲਾਂ ਕਦੇ ਕਿਸੇ ਨੇ ਸੋਚਿਆ ਨਹੀਂ ਸੀ। ਫਰਜ਼ ਕਰੋ ਮੇਰਾ 10 ਕਿੱਲੇ ਨਰਮਾ ਮਰ ਗਿਆ, ਫਰਜ਼ ਕਰ ਲਓ ਜੀ, ਮੈਂ ਅਫਸਰਾਂ ਨੂੰ ਵੀ ਬੁਲਾ ਕੇ ਕਿਹਾ ਫਰਜ਼ ਕਰ ਲਓ ਮੇਰਾ ਨਰਮਾ ਬੀਜਿਆ ਸੀ ਮੈਂ,
10 किले नरमा मर गया। सरकार ने देता कि एक किले का 10,000 8,000 15,000 जिन्ना भी सरकार ने देता जिमीदार नू मिल गया। उस नरमे के खेत का जिहड़ा मालक सी उन्हें मिलना भी चाहिए, नुकसान हो गया। पर यह कदे किसी ने नहीं सोचा कि उस नरमे नू चुक के जिन्ना गरीबा ने दिहाड़ियां करके अपनी कबीलदारी पालनी सी उन्हां दा भी तो नरमा मर गया ना। देखो जे नरमा जिमीदार का मरिया तो उस नरमे नू चुक के जिहड़ियां दिहाड़ियां करके 300 रुपया दिहाड़ी है फर्ज कर लो, तीन बंदे ने 900 रुपया रोज घर आना सी, 20 दिन सीजन चलना सी, तां मतलब लगभग 18,000 रुपया उन्होंने भी तो कबीलदारी चुक आना सी ना। सो असी ये फैसला किया जिन्ना भी फसलों का मुआवजा होगा वह 10% दिहाड़ी का मुआवजा भी देवे गरीबा। और बाकी रजिस्टर्ड लेबर जी है बद तो सरपंच साहब रजिस्ट्रेशन कराओ, डीसी साहब कितने रजिस्ट्रेशन कराओ, बद तो बद रजिस्ट्रेशन कराओ लेबर की। और लेबर के रजिस्ट्रेशन च इन्ने पैसे पे सेंटर दे कोई वरते ही नहीं किसी ने, इतों तक कि थोड़े बच्चों की पढ़ाई थोड़ा इलाज सारा थोड़े घरवाली दे थोड़े मतलब परिवार के जो भी संकट होगा सारा लेबर कमीशन को पैसा पे है। पर आप रजिस्टर नहीं कराते अपने आप करा भी नहीं आता वो। पर असी हूँ की कह डीसी घरें जाएंगे पिंडा का कट करके लेबर रजिस्टर करो अपने आप में रजिस्ट्रेशन नंबर ले लो, उस दिन ही हो जूगा थोनू उस दिन ही थोनू बेनीफिट मिलने शुरू हो जाएंगे। कोई बीमारी रब ना करे जे कोई कुछ सारा कुछ हो लेबर च इन्ना पैसा पे है सिर्फ इस करके नहीं वरता जा रहा कि रजिस्ट्रेशन नहीं है। मैं थोनू सारा सच दसूँगा जो खजाने का हाल है। मैं कहते बोलिया 1.5 साल हो गए कहते क्या मैं खजाना खाली है, क्यों खाली है भाई, नीयत साफ होनी चाहिए है। सारे खजाने च पैसे है ने पैसे देने भाई दिंदे नहीं सी बस उई आपके रिश्तेदार आपके परिवार को पालिया इन्होंने बस एक पासे इन्हों परिवार एक पासे पंजाब इन्ना फर्क सी। मैनू पत्रकार कहिंदे तुसीं तां सारा दिन पंजाब च ही फिरदे रहिंदे हो जी परिवार को कदों टाइम दिंदे हो, मैं कहा जी पंजाब मेरा परिवार है मैं सारा दिन परिवार च ही फिरदा रहिंदा ये कहो पंजाब नहीं। सो कदे कोई पैसे की कमी सरपंच साहब आऊगी अगे वोटा आने मैं तो कहना सर्वसंमतियाँ करो, क्यों लड़ी जाने यार पिंडा च आप पिंडा च एक दूजे के घर मूँह की ललकारे मार मार लंघी जाने असी सरपंच बन गए। तुसीं पिंड का बंदा चुन लो जिहड़ा पिंड सर्वसंमति करूगा कि सानू आ बंदा साडा सरपंच है जी असी वोटा पाने 5 लख रुपया इनाम के तौर पर देगी गौरमेंट 5 लख रुपया बाकी जोड़ा कुछ मंगोगे वो दे देंगे। सो खजाने कोई कमी किसी किस्म की नहीं पैसे बहुत पे ने बशर्ते नीयत साफ हो गए असी देवे थोनू पैसे भेड़ बकरी मुर्गी तक के पैसे पे ने लिखा होया 150 रुपया मुर्गी का लिखा होया मैं दिखा देना थोनू मझ का 35,000 असी कहने बधाओ यार 50,000 60,000 तो करो सेंटर नू ये कह रहे हैं सेंटर का पैसा असं थोड़ा देना सेंटर का पैसा कहड़ा उन्होंने वो भी अपने ही है आप सीखा वाली डब्बी तीली खरीदते हैं वो तो टैक्स है चाह पत्ती पाने सवेरे तड़की उठ के चाह बनाने टैक्स है खंड पाने टैक्स है दुध पाने टैक्स है ठीक है ना मोबाइल फोन करते हैं टैक्स है मोटरसाइकिल लेके शहर जाने टैक्स है रात को सौन वेले कह दें चलो हूँ टैक्स नहीं ना उत्ते पक्का चली जाता टैक्स है तो फिर सुते पे भी टैक्स दे जाने तो खजाने किवें खाली हो गए फिर थोड़ी अपनी सरकार है थोड़ा पुत भतीजा तुम मैंने चुने मजा ला कि खजाना जो गरीबों वास्ते कदम खाली हो जाए मूँह हमेशा खजाने के गरीबों वालों खुले रहन गए। हाँ भ्रिष्टाचारियों मैं फड़ूंगा वो इतराज ना करो जिन्हें पहला भी कोई खाधा 1 रुपया भी पुराना 10 साल पहला भी खाधा मैनू पता लग गया मैं नहीं छड़दा उन्होंने जिहड़ी मर्जी पार्टी का हो पहले क्या कह देते थे पता क्या ऑनलाइन होना चाहिए नहीं नहीं ऑनलाइन वो मजदूरों को पता ही नहीं उनके पास स्मार्टफोन है ही नहीं। मैं ऑनलाइन भी है ऑनलाइन भी है आप अगर आपके पास स्मार्टफोन है आप उस पे लेबर वाले ऐप पे जाओगे रजिस्टर कर लो लेकिन ज़्यादातर मजदूरों के पास नहीं है। हमने कहा जहाँ जहाँ काम कर रहे हैं वो वहाँ जाओ कंस्ट्रक्शन चल रही है किसी बिल्डिंग की वहाँ जाओ आधे घंटे में सारे कंस्ट्रक्शन बिल्डिंग में मजदूरों को रजिस्टर कर दो। एक बार रजिस्टर हो गया ना डीसी साहब इस लड़की को समझाना कि कितने पैसे हैं
तो ये लड़की आगे हमें हेल्प करेगी, एजुकेट करेगी। लड़कियों को लो, हाँ सारे आप आज तो मेरी वजह से आ रहे हैं, कल अपना टाइम निकाल के सारा वो लेबर वाला मंत्री साहब निकाल के ऐसे बच्चों को बताओ कि अपने माँ बाप को मल्टीप्लाई कर देंगे, कि हाँ ये हमारे पास है, दिस इज योर राइट, दिस इज योर राइट, दिस इज नॉट एनी काइंड ऑफ, कोई भीख नहीं मंग रहे, तुम तुहाडा हक है। वेरी गुड क्वेश्चन, आपको बनाया है तो किस लिए बनाया है? हां मैं जवाब दे हूं, आई एम अकाउंटेबल फॉर दैट, ठीक है ना? बहुत ही अच्छा, जान दे रहे बच्चे। मैम प्लीज बताना मुझे, ये नंबर लो। हां मेरा नंबर लो, मुझे नंबर दो प्लीज। बोले सो निहाल।